ये देखो मछली है। हेलो गाइस, आज भी फिर से नदी में आया हूँ मछली मारने के लिए। वही सेम प्लेस। तो यहाँ मछली मिलता है तो आना ही पड़ता है कभी। सो मैक्सिमम तो मैं चोरता हूँ, कभी कभार खाने मन होने से मैं आके खा लेता हूँ मार के। तो अभी आपको हम दिखाएगा, तो चलिए देखेंगे। ये है फिशिंग रोड। मेरा साथ एक भाई भी है और इसका पिताजी वो हमें मार रहा है मछली। So let's go. कोई बात नहीं, लगने से भी तो मछली रहेगा। वहाँ पानी में बहुत गंदा है। मछली मिलने वाला, देखो मछली। ये देखो मछली। अच्छा अच्छा अच्छा, ये देखो पूरा चाया चाया हो गया आज का मेहनत। ये देखो, ये मछुआरा, असली मछुआरा। वही बनी। बैक तो मैं अभी मैं जाऊँगा भुवनेश्वर से। गरम तो उपाय नहीं, बदन पूरा वो देखो पूरा कलवा हो गया धूप में आप लोग। वाह, धूप में पूरा कलवा हो गया। तो चलिए मिलेंगे अभी। शाम हो गया, अभी 3 o'clock हो गया, मछली नहीं मिल रहा है। देखो नीचे का नज़ारा देखो कितना सुंदर है। और वो देखो आज का मछुआरा जो आ रहा है, शायद उसको भी नहीं मिला है, वो भी रुक रहे हैं। बकात मुझे ना ले जा सोल बोलो कात चू का तू लो तो काल लो ये यो बन बन कत बन साइज बो कपाए बन का कात। देखो ना इतना मछली है। वो देखो मछली पूरा हिल रहा है, देखो देखो। वाह वाह, ये देखो कितना मछली हिल रहा है, देखो। ये हाँ, ऐसा करके चलो उठा के कैमरा वाला जो ये गोल वाला जो है, हाँ ये देख रहे हैं, चपचाप का वीडियो होता है। हाँ, सिर्फ कैमरा मारो बोलने से न, सिर्फ इसमें दबा, ठीक है, वीडियो उठाइए। अच्छी पे ये करेगा। एक देखो आज का मेहनत, देखो मेहनत। वो देखा उसको अच्छा से देख रहे हैं पूरा।
अच्छे को पुतो मारो गोल वाला को दवा देख रहा है नीचे सफ़ेद को अब और एक बार हो गया ना। वाह मेरा छोटा भाई आज थोड़ा सा ग्राफर बना है, पता नहीं बाद में ठीक होगा कि नहीं। ये देखो आज का मेहनत है, आज तो बहुत मिला है, पहले कभी तो ऐसा नहीं मिला था। देखो अच्छा से देखो वो तो मरा है। ये देखो मछली, ये देखो छोटा भाई पकड़ के बैठ रहा है। ये देखो ये मछली भागेगा बोल ये कर रहे हैं। देखो मछली जल की रानी है, आज तो बहुत मिला है। ये मेहनत दिन भर का मेहनत, बहुत पेशेंस चाहिए। वाह ये देखो। शाम हो गया, अभी हम लोग घर जाएगा। देखो वेदर भी अचानक से चेंज हो गया, देखो बारिश आने वाला है, उससे पहले हम लोग को घर पहुंचना है। तो आज मेरा साथ एक भैया और छोटा भाई उसका बेटा आया है, देखो वो जा रहा है। चले ही जाना, सी यू बाय।